हेलो दोस्तों, आप सभी अच्छे होंगे। उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। कल हमारे पास एक महिंद्रा बोलेरो न्यू गाड़ी आई थी। उस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम थी नॉइज की, जो लेफ्ट हैंड गेट पे आ रही थी। तो महिंद्रा सर्विस सेंटर पे गाड़ी गई, दोबारा सर्विस होके आई थी वो पहले, और फिर महिंद्रा में दोबारा लेके गए कंपनी में ले जाने के बाद में उसके अंदर दिखाया कि सर इसमें प्रॉब्लम आ रही है, ये नॉइज की आवाज़ आ रही है, जो कि मैंने वीडियो बनाई है। तो उसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही थी, तो उसने लुब्रिकन कर दिया। लुब्रिकन करके बोला कि सर अब नहीं आएगी। तो प्रॉब्लम थी नॉइज की, तो उन्होंने लुब्रिकन करके और वापस भेज दिया। ठीक है, वही आवाज़ नॉइज की आ रही थी उसमें। तो कल हमारे पास वो गाड़ी आई। वो एक्चुअली हमारे घर की गाड़ी थी, हमारे चाचा जी की। तो उस चक्कर में वो गाड़ी फिर मैंने मंगाई। मैं चाचा आप मेरे पास भेजो, मैं देखूँगा उसको। तो उसको देखने के बाद में पता लगा अंदर एक कपलर था, वो बॉडी के टच हो रहा था और उसी की आवाज़ आ रही थी। तो वो आपको बताया जाएगा, उसमें नॉइज़ की आवाज़ ऐसी थी और इस तरीके से थी, जो आपको पार्ट के अंदर बताया जाएगा खोलते हुए और उस काम को करते हुए। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इसको देखना और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कैसा लगा वीडियो। आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो आगे और भी वीडियो बनाऊंगा। ओके, जैसे कि देखो इसके अंदर नॉइज की आवाज़ आ रही है, आप सुन रहे होंगे ज़रूर। नॉइज की आवाज़ इसमें आ रही है, टक टक ऐसे आवाज़ आएगी नॉइज की। आवाज़ आ रही है बरोबर, सुन रहे हो आप सभी। तो इसको अब करेंगे गैरेज पे काम। और देखो ये पूरा पार्ट खोलना पड़ेगा। ध्यान पूर्वक इस काम को करना पड़ता है, क्योंकि टूटने का भी चांस रहता है, प्लास्टिक आइटम है। तो इसको देख के ग्रुप अच्छी तरह फिर खोलना पड़ता है। फिर वैसे ही प्रॉपर फिटिंग करनी पड़ेगी दोबारा जैसे थी पहले। तो आपको बताया जाएगा किस चीज़ की आवाज़ आ रही थी। तो आप इसको पूरा खोलने दो, फिर बताते हैं। बीच में फ़ोन आ गया इसलिए थोड़ा डिस्टर्ब हो गया, तो इसके लिए तो जैसे कि हमने ये खोल लिया पार्ट, और खोलने के बाद में इसका आपको बताया जाएगा किस चीज़ की आवाज़ थी। देखो अब जैसे हमने दोबारा इसको खोलने के बाद में फिर चलाई दोबारा एक बार चेक करने के लिए, ये आवाज़ इसी की है या और दूसरे पार्ट की आ रही हो गई। तो प्रॉपर वही था शक जो मेरा था, जो मैंने हाथ में पकड़ रखा है फ़िलहाल अभी। और बाकी कोई नॉइज़ की आवाज़ नहीं आ रही है। तो चेक कर रहे हैं। सॉल्यूशन निकालना पड़ता है, टाइम लगता है, समय लगता है हर चीज़ को करने में। तो इस तरीके से करना पड़ता है काम को प्रॉपर। कम से कम 3 से 4 राउंड काटे हैं गाड़ी के, जब जाके प्रॉपर पता लगा कि यही प्रॉब्लम है। तो दो चीज़ों में चेक किया जा रहा है, जैसे जहाँ पर ऊबड़ खाबड़ रोड होता है उस जगह ही आवाज़ आती थी ये नॉइज की।
वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बेल आइकन बटन ज़रूर दबाना, और कमेंट्स में मेरे को ज़रूर कुछ लिख के ज़रूर देना, तो आगे भी मैं ऐसा वीडियो बना सकूं जो आप लोगों को उसको घर बैठे ही आप उसको सॉल्व कर सको। लेकिन सब्सक्राइब ज़रूर करना, नहीं किया है तो ज़रूर उसको सब्सक्राइब कर लो। तो सॉल्व हो चुका है, क्योंकि वो आवाज़ इसी की है जो मैंने कपलर पकड़ रखा है, मेरे हाथ में देख रहे हो आप, जो मैंने पकड़ रखा है इस टाइम कपलर को, वो इसी की आवाज़ है। तो इसको देख लो आप। अब ये वापस जा रहे हैं और गैरेज पे दोबारा खड़ी करेंगे, फिर इसको सॉल्व करते हैं। टेपिंग लगा के ही सॉल्व होगा इस पर, क्योंकि उसमें वो लॉक सिस्टम नहीं है, उसको करना पड़ेगा क्योंकि टच हो रहा है उसके। जैसे कि अभी मैं कर रहा हूँ उसको। टेपिंग लगा के इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो टेपिंग भी बहुत प्रॉपर बढ़िया लगाओ तरीके से, और उसी तरीके से उसको फिटिंग कर दी है।